पता नहीं, बहुत सर्दी होगी, छींके बहुत आ रही। अभी ठीक हो जाएगा। घर में है अजवाइन किलो, मंगरेला पड़ा हुआ। क्या चीज? मंगरेला है पड़ा हुआ। मंगरेला क्या होता है? खिलौंजी। किलौंजी है, कलौंजी है। खिलौंजी को रुमाल में बांध के उसको लंबी लंबी सांस लो। अच्छा, ठीक है। और नाक में सरसों का तेल लगाओ। जी जी। किलौंजी वही काले जो बीज आते हैं? हाँ हाँ, काले बीज। थोड़ा अच्छा, सा ठीक है ठीक। हाथों से मसल के उसको रुमाल के हल्का सेक दो। सेक के हाँ, उसको नाक से सूंघो, लंबी लंबी सांस लेके नाक में सरसों का तेल लगा दो। ठीक है ठीक। अभी ठीक है। कर लूंगी। ओके, ठीक है ठीक। हेलो। नमस्ते भैया। नमस्ते, कैसी ठीक है? एकदम बढ़िया। क्या करी थी? हेलो। हाँ, एकदम ठीक है। मैंने उसकी वो पोटली बना ली थी कलौंजी की। अच्छा। हाँ, तो वो अब आज तो बहुत आराम है। कोई दवा लेने की जरूरत नहीं पड़ी ना? नहीं, कुछ भी जरूरत नहीं पड़ी। रात को बस वो सूंघती रही और अभी भी हाथ में ही है वो तो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो।